घर के पीछे वाला रास्ता तंग था। घास उगी हुई थी, दीवार पर मौसम की लकीरें। मैंने दुपट्टा संभाला और कदम बढ़ाया। देवर पीछे से आ गया। यहाँ से शॉर्टकट है, कोई नहीं देखता। मैंने सर नहीं हिलाया, बस चलती रही। उसका कदम मेरे कदम के करीब था। शाम ढल रही थी। गली का शोर पीछे रह गया था। उसका नाम बिलाल था, मेरे शौहर का छोटा भाई। आज मुझे दवाई की दुकान तक छोड़ने जा रहा था। शौहर बाहर था। घर से निकलते वक्त सामने वाला रास्ता भरा हुआ था। उसने पीछे वाला रास्ता चुना। रास्ता और तंग हो गया। दोनों तरफ ऊंची दीवारें। बिलाल मेरे करीब आ गया। डरो मत, मैं साथ हूं। मैंने कुछ नहीं कहा। उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैंने नहीं छुड़ाया। वो मेरे बिल्कुल साथ चलने लगा। रास्ते की खामोशी में उसने मेरे बालों को छुआ और मेरे माथे पर होंठ रख दिए, हल्के से, जैसे दीवार भी सुन न ले। मैंने आंखें बंद कर ली। दिल तेज धड़कने लगा। उस पीछे वाले रास्ते की तंगी में हमने एक दूसरे को महसूस किया। घास की नरमी, दीवार की ठंडक और जिस्म की गर्मी सब मिल गए। सांस तेज चलने लगी। हमने एक दूसरे को शाम के अंधेरे में कबूल कर लिया। कोई गुजरने वाला नहीं था, सिर्फ हम दो। कपड़े हुआ में हल्के हो गए। वक्त का पता नहीं चला। जब अलग हुए तो बिलाल ने मेरा हाथ दबाया और आगे बढ़ गया। अब दुकान करीब है। मैंने दुपट्टा दुरुस्त किया, दुकान से दवाई ली और वापस उसी रास्ते से घर आई। घर में सब आम था। मैंने मामूल का चेहरा रखा। अगले दिन फिर कोई बहाना बना। पीछे वाला रास्ता फिर इख्तियार किया गया। कुर्बत बढ़ती गई। शिद्दत गुज़श्ता बार से ज्यादा हो गई। सांस भारी होने लगी। कई शामें ऐसी गुजरें, कभी दवाई के बहाने, कभी सामान के। हर बार पीछे वाले रास्ते की तंगी में मुलाकात। कभी सिर्फ लम्स, कभी बोसा, कभी मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के करीब हो जाना। मैं जानती थी ये देवर है, मगर दीवारों ने सब छुपा लिया। एक दिन बिलाल ने बताया कि उसे दूसरे शहर नौकरी मिल गई है, वो जा रहा है। मैंने घास की तरफ देखा। आखिरी शाम हमने पीछे वाले रास्ते में आखिरी बार एक दूसरे को महसूस किया। शिद्दत ज्यादा थी। जब अलग हुए तो उसने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ा और बगैर कुछ कहे आगे निकल गया। घर पहुंचे तो मैं अंदर चली गई, वो पीछे रह गया। अगली सुबह वो चला गया। अब पीछे वाला रास्ता वैसा ही है। घास बढ़ गई है। मैं कभी कभार उस तरफ से गुजरती हूं तो पुरानी शाम याद आ जाती है। उसका हाथ, दीवार की ठंडक, जिस्म की गर्मी। मैंने कभी किसी से नहीं कहा। दीवार ने जो देखा वो दीवार में ही रह गया। न रंग बदला, न कोई लकीर पड़ी। देवर के साथ वो पीछे वाले रास्ते की घड़ियां अब सिर्फ मेरे कदमों की धूल का हिस्सा हैं। मैं रोजाना गलियों से गुजरती हूँ, नए रास्ते चुनती हूँ, और वो लम्हे आहिस्ता आहिस्ता घास में गुम होते जाते हैं। कभी कभार दीवार से टकराते हुए हाथ रुक जाता है, फिर दोबारा बढ़ जाता है। यही अब बाकी रह गया है।